अच्छा अभी मेरे हाइट का नहीं है ये, तो मैं हटा रहा हूं। Us to the end of a beautiful musical evening, guys, and it's time to open the house for Q&A. So it's time to call all you lovely people back on stage. Can we please have ZDD business head photos? Okay, but let them come up, they all needed for the pictures anyway. Thank you. Guys, can we please have you all back on stage? Aparna ma'am, Richa ji, Ravi, guys, while the photo op is still on, let me take a moment to thank Team Showtime
for helping us out with this lovely event. The entire setup goes to Showtime and the team that has put this all together. Thank you so much, guys. अभी हाल ही में आपने जी टीवी में एक शो ख़त्म किया यही वाला म्यूज़िकल का, उसमें ऐसा लगा कि बड़ी जल्दी आपने रैप अप किया, क्या वजह है? कुछ एपिसोड्स कम लग रहे थे उसमें? नहीं सर, नॉर्मली हमारे सब नॉन फिक्शन 30 एपिसोड्स के होते हैं, ये भी 30 ही था. सॉरी, आई डोंट नो हू इज आस्किंग द क्वेश्चंस बिकॉज़ आई एम आस्किंग इन फ्रंट ऑफ यू. Okay, so we completed, the plan was 30 episodes and that was how it was done. So nothing short, nothing more. Okay. And Richa ji, aap Antakshri se direct entry kar rahi hain ZD mein. Direct nahi hai. 20 mein indirect tha. 10 saal lag gaye ji. Lamba safar hai thoda sa. To kuch formats ke bare mein bataiye, is bari kya sa formats hai, kya hai? Bahut badlav hai, bahut unnati hai. Aur team technology ke hisab se bhi bahut हायर लेवल हो गया है. और एक टीम वर्क जो होता है वो तो मुझे सेम ही लग रहा है, क्योंकि आज की जो टेक्नोलॉजी को लेके अगर चले तो टीम बड़ी हो गई है, सेट्स भी बड़े बड़े हो गए हैं, और क्योंकि डिजिटल वर्ल्ड है तो उस हिसाब से भी जो कहते हैं स्प्रेडनेस जो स्प्रेड हो रहा है वो एक अलग रीच पहुँचते. तो ये 10 साल का अंतर मुझे इसमें लगता है. हेलो रिचा जी, यहाँ हाँ जी, मैं प्रकाश शर्मा हूँ रायपुर छत्तीसगढ़ से. शर्मा जी नमस्कार. नमस्ते नमस्ते. बड़ों के साथ और बच्चों के साथ काम करने में कितनी दिक्कत आती है, क्या अंतर है? दिक्कत तो आती ही नहीं जी, मेरा और दिक्कत का कोई नाता रिश्ता नहीं है. दिक्कत मैं जहाँ होती हूँ वहाँ मुझसे दूर भागती है. रीज़न ये है कि मैंने दिक्कत को कभी माना ही नहीं. दिक्कत, अगर आप दिक्कत को दिक्कत मान लोगे तो दिक्कत बन जाती है. बच्चों को टेकल करने में बहुत आसान है. मैं बहुत बड़ी फैमिली से बिलोंग करती हूँ, मेरा बहुत बड़ा परिवार है, बहुत सारे बहन भाई हैं हम, तो उन सब के बहुत सारे बच्चे हैं. तो किसी की मैं मासी हूँ, किसी की बुआ हूँ, और किसी की बड़ी दीदी हूँ. तो मुझे उसी तरह से लग रहा है घर के ही बच्चे यहाँ सेट पे हैं. फ़र्क सिर्फ इतना है ये सारे म्यूज़िक में लवरेज हैं, म्यूज़िक से भरे हुए हैं, और उनके साथ वही रिश्ता अपनाती हूँ जैसे अपने घर के बच्चों के साथ अपनाती हूँ, और कुछ खास नहीं. थैंक यू जी. हेलो वही है, मैं क्वेश्चन अपर्णा जी. अपर्णा जी, जी इज प्लेइंग अ कैटलिस्ट रोल फॉर नर्चरिंग द किड्स. जस्ट वांट टू नो व्हाट इज द फ्यूचर आफ्टर दिस, लाइक नो. There are some children over the past few years, anyway, there are names, I think Shaan mentioned, or somebody mentioned, we have people like Kunal Kanjavala, lots of names that have come out from this platform. But going forward, what we're planning to do, and I've been discussing it at length with Amaal, we are planning to start, we have the DSC Foundation, as you are aware, we do a lot of good work through that. So any children with talent and need some help in the future, we're planning to support them and make sure we help them along the way. Also, I have seen that, you know, the guy from Nepal, then Pritam. Yeah, then there was a person, Das was there. Yes. So the diction, you know, the language.
And I just want to know that how you correct them and how, like, you know, because they speak, that guy Pritham was speaking Nepali when I spoke to him, but he sang the song very nicely, you know. So how you people work on that diction? Just want to know, inquisitive. That's know not that. My expertise. I have the worst so voice. So Shaan, I would not, like Shaan or anybody, Aman, can speak about. Now, when it comes to diction, it's very important, of course, but at the same time, it's not the be-all, end-all. Because kahi baar wo unki jo apni ek lehja hoti hai, ek tone hoti hai, usme bhi ek maza hota hai. Lekin of course, kafi had tak hame usko correct karne mein itni aasani isliye hoti hai ki wo jis gaane ko sun rahe hain, us gaane mein diction correct hai. To jab wo gaane ke sur bhi sunte hain, saath saath gaane ki bol bhi, lyrics bhi sunte hain, and they get it right. There are many singers in our country, established, massive singers. Agar aap unse baat kare, you can clearly tell ki Punjab se hain, clearly tell ki Bengal se hain. Unki बात करने की टोन बिल्कुल अलग होती है, लेकिन जब गाते हैं तो उनकी हिंदी एकदम साफ होती है. तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये हो जाता है. ऋचा जी, जब भी आप गाते हो तो आई ऑलवेज गेट गूज बम्स. दैट्स यू नो द टोन ऑफ. सवाल है आपका? नहीं, आई एम कॉम्प्लीमेंटिंग हर फॉर दैट. थैंक यू सो मच. हाय अमाल. हाय. हियर. कहां पे मैं आपको देख ही नहीं सकता. ओके. हाय हाउ आर यू अमाल? गुड. या सो अमल, 2018 आप दोनों भाइयों के लिए बहुत ही अच्छा गया है, बहुत ही खूबसूरत गया. और 2019 के स्टार्ट में ही द वॉइस के साथ अरमान आ रहे हैं और आप लिटिल चैम्प के साथ आ रहे हैं, तो क्या कुछ माहौल है घर पर? क्या घर पे भी कुछ कंपटीशन जैसा माहौल है? और डब्बू सर का क्या कुछ रिएक्शन? आई थिंक हम लोग दोनों में बहुत सुपर्ब राइवलरी होने वाली है, मज़ा आने वाला है. वो एक्चुअली में उसकी वॉइस है, पर अंदर से मैं भी लिटिल चैंप हूँ, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है. हेलो एवरीवन. कुछ अच्छा म्यूजिकल पूछ लेते यार ये तो. चलो ठीक है. हेलो एवरीवन, दिस इज जामित फ्रॉम सिनी स्पीक्स, आपके लेफ्ट साइड में. अब मेरा सवाल मिस्टर शान से है. शान सर, 2002 में जब आप होस्ट करते थे इस प्रोग्राम को, इधर लेफ्ट हैंड साइड. नहीं, वो फर्क नहीं पड़ता, मुझे वैसे भी दिखाई नहीं देता. ओके. सो जब आप होस्ट करते थे उस समय जो कंटेस्टेंट थे और आज जो बच्चे हैं छोटे, तो कितना फर्क है उनकी डेडिकेशन में और उनके यू नो जो लगन है आगे बढ़ने की? आई एम श्योर, मतलब अरमान भी उस समय थे जैसे हमें पता चला, तो क्या फ़र्क नज़र आया सर आपको? 2002 में जब पहली सीज़न हुई थी लिटिल चैम्प्स की, उस वक्त के काफ़ी सारे यादें हैं मुझे, क्योंकि मैं सिर्फ होस्ट नहीं था काफ़ी हद तक. उस टाइम पे होस्ट की बहुत ज़्यादा मल्टीटास्किंग होती थी. मैं मतलब जिसे कहते हैं कि फ्लोर मैनेजर भी था, कोई बच्चा रूठ गया रो रहा है तो उनको भी समझाओ, कभी जजेस के बीच में, वो एक आदत सी हो गई है. हमारे जजेस के बीच में बहुत बड़ी जंग हो चुकी थी उस टाइम पर, एक के रूम में जाके उनको मनाओ, दूसरे रूम में जाके उसको मनाओ. तो बहुत सारी प्यारी प्यारी यादें हैं उस सीज़न की. और उस सीज़न के बाद मैंने ये डिसीजन लिया था कि मैं कभी किसी बच्चों की जो टैलेंट शो होती है ना, उससे मैं कभी खुद को नहीं जोड़ूंगा, क्योंकि काफ़ी चीज़ें ऐसी थी जो मैंने खुद देखा, जो बच्चों पर जो पेरेंट्स की प्रेशर थी. नहीं, बच्चों की जो लगाव है, बच्चों का जो प्यार है म्यूज़िक से, वो वही है, उसमें कोई फ़र्क नहीं आया है. तभी भी बच्चे उतने ही डेडिकेटेड, उतने ही पैशनेट थे अपने म्यूज़िक के लिए, अभी भी बिल्कुल उतने ही हैं. चाहे जितना भी नया टेक्नोलॉजी आ जाए, जितने भी आज के तारीख में बच्चों के लिए डिस्ट्रैक्शंस बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन ये जो बच्चे मैं देख रहा हूँ, दे आर सो कमिटेड टू म्यूज़िक. तो वो बात तो सेम है, लेकिन काफ़ी बाकी चीज़ें जो हैं वो बहुत चेंजेस आई हैं, क्योंकि वो नया नया फर्स्ट स्टेज है. कुछ भी चीज़ जब शुरू होती है ना, तो उसमें कुछ, हर नए शहर में कुछ रातें खड़ी होती हैं ना जी. अच्छा, उसके बाद धीरे धीरे ठीक हो जाता है. तो अब बहुत बदलाव आया है. अब बच्चों के पेरेंट्स में मैं एक बिल्कुल अलग एक पॉजिटिविटी देख रहा हूँ. बच्चों में एक सीखने की क्षमता और एक सीखने की इच्छा, मोर देन जीतने की या फिर सक्सेसफुल होने की इच्छा, वो मैं देख रहा हूँ. हम जजेस भी किस तरह से बच्चों से पेश आते हैं, हमारी जो टीम है, जो काउंसलर्स है, इट्स वेरी डिफरेंट नाउ. इट्स वेरी वेरी, और टाइमिंग बहुत ज़रूरी बात यह है कि अभी टाइमिंग भी आपका वेरी स्ट्रिक्ट कि हम बच्चों को ज़्यादा देर रात तक अलाउ नहीं करते हैं शूट करना. जी, मेरा सवाल एक और है आप तीनों जजेस से कि ये जो आप ऋचा जी ने बोला हमारे छोटे बॉम्ब है ये, तो इन बॉम्ब को खोजने में कितनी मेहनत करनी पड़ी? कुछ और भी होंगे जिनको आपको मतलब इनको आगे लाने के लिए उनको पीछे रखना होगा, तो कितना मुश्किल हुआ आप लोग को इनको सेलेक्ट करने में?
आई थिंक बहुत मुश्किल भी होता है, आसान भी होता है, दोनों है, 50-50 है. और हम लोग, आई थिंक मैं दोनों जजेस के पॉइंट ऑफ व्यू से कहना चाहता हूँ कि जिस दिन की परफॉर्मेंस है उसके हिसाब से हम कंटेस्टेंट को चुनते हैं. ऐसा भी हो सकता है कि पहले उसने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस की हो, पर उस दिन के हिसाब से उसकी परफॉर्मेंस कैसी रही है वो बहुत मैटर करती है. एंड ऑब्वियसली दोनों जजेस इतने दिग्गज सिंगर, इनके तरफ से एक सिंगिंग कॉन्ट्रीब्यूशन में सिंगर वाइज वो इतना इमेंस हेल्प करते हैं सब बच्चों का. मेरे तरफ से, मैं एक म्यूज़िक कंपोज़र होने के नाते, मैंने प्रोनंसिएशन या थोड़ी बहुत डिफरेंट बातें जो, यानी उन्होंने प्लेबैक सिंगिंग अलग होती है और स्टेज पे खड़े रह के गाना अलग होती है, तो ना वो सब चीज़ें हम लोग सब गाइड करते हुए एक कंटेस्टेंट को चुनते हैं. और जो कंटेस्टेंट उन सब मैटर्स में टिक मार्क A1 आता है, वही कंटेस्टेंट आगे बढ़ता है. वैसे मैं मुझे ऐसा लगता है कि इस बात का एग्जैक्टली सही जवाब शान से बेहतर कोई दे नहीं सकता, मैं भी नहीं दे सकती हूँ. हम तो जो अभी अभी चल रहा है वही बता सकते हैं, लेकिन इसके पीछे बहुत बड़ी स्टोरी होती है, वो शान आपको बताएंगे. पुराने खिलाड़ी हैं ये, पुराने पुराने खिलाड़ी, ये अच्छे से बताएंगे. नहीं नहीं, 23 साल से हर साल किसी ना किसी टीवी शो से जुड़ा रहा हूँ तो, लेकिन इसमें इतना तजुर्बे की बात नहीं है. लेकिन हाँ, डेफिनेटली एक बात है कि कई लोग इस बात से ताज्जुब हैं, दुनिया ताज्जुब है कि सबसे अच्छी टैलेंट, सबसे बेस्ट टैलेंट कंसिस्टेंटली हमेशा जी टी वी के प्लेटफॉर्म में कैसे आती है. तो ये तो हम जिन टैलेंट को देख रहे हैं वो तो वो फाइनल 70-60 जो भी फॉर्मेट अलाउ करती है उनको हम सुनते हैं, लेकिन इनको अलग अलग देश के कोने कोने से छांट छांट के, जो हमारी जो स्काउटिंग टीम, स्काउटिंग जी टी वी की जो टैलेंट स्काउटिंग टीम है, आई थिंक दैट इज़ द रियल बैकबोन एंड द रियल रीज़न वाई साल दर साल हमेशा, आप इसे TRP कहें या पॉपुलैरिटी कहें, जी टी वी की टैलेंट शोज़ हमेशा हाई रही हैं. ये कारण है. और दूसरी बात यह है कि हम वो एक्स फैक्टर या उस चीज़ पर कम, टैलेंट पर, सिंगिंग पर, आवाज़ पर, इनकी फ्यूचर, किसकी फ्यूचर ज़्यादा ब्राइट है, किस में ज़्यादा सीखने की सोच है, क्षमता है, उन चीज़ों को लेकर आगे बढ़ते हैं. कोई क्यूट सा बच्चा है, चलो इसको आगे बढ़ाएं, ये बात, मतलब ऑब्वियसली अगर क्यूट सा बच्चा अच्छा गा रहा है तो इट्स एन एडिड, लेकिन सिर्फ क्यूट है इस वजह से उसको हम रखें ऐसा नहीं करते. तो ये चीज़ें भी कुछ हैं जो आई थिंक हैज़ मेड आर शो यूनिक एंड स्पेशल. रवि, रवि, या आफ्टर, मतलब जी से आपका गहरा ताल्लुक है पहले से, यू हैड डन जमाई राजा, तो इस बार आप छोटे बच्चों से किस मतलब तरह से एक तरह एक जमा लेंगे अपना एक जज्बात और एक कनेक्शन विद द किड्स, बिकॉज यू नीड टू ऑल्सो हैव नॉलेज ऑफ चाइल्ड साइकोलॉजी इन हैंडलिंग द चिल्ड्रन इन अ वेरी सेंसिटिव वे, तो किस तरह से आप यू विल बी हैंडलिंग, कैन यू जस्ट शेयर विद दिस? थैंक यू फॉर द क्वेश्चन. सो आपने जवाब खुद ही दे दिया, इट्स ऑल अबाउट सेंसिटिविटी. और वो बच्चे हों या बड़े हों, एक होस्ट की एक ही रिक्वायरमेंट होती है और वो है वॉर्म्थ. कि हर बच्चा जो है एट सम पॉइंट ऑफ टाइम, उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि वो रिजेक्शन का सामना करे, वो अपने जीवन में फेलियर देखे. लेकिन ये मेरा काम है उनको ये बताना कि ये फेलियर नहीं है, ये एक अपॉर्चुनिटी है. तो जिस तरह वो इस फेलियर को या इस रिजेक्शन को सेलिब्रेट करें, और उनके पास मौका है हमेशा. एंड बीइंग अ चाइल्ड इज़ ऑल अबाउट दो सेकंड चांसेस. सो एंड दैट्स व्हाट द शो इज़ अबाउट. म्यूजिक से बढ़ेंगे हम, आप वो रिजेक्शन या वो एक्सेप्टेंस काउंट नहीं करता, बढ़ना काउंट करता है. एंड दैट्स व्हाट आवर जॉब इज, टू टेल देम दैट दे आर ग्रोइंग. अरमान जी, एक क्वेश्चन आपसे. अमाल, अरमान, वो नहीं नहीं, अरमान दूसरे शो में वॉइस पे पहुंच जाओ आप. नो प्रॉब्लम. वो इसलिए आपसे क्योंकि आप चाइल्ड हो. उनको समझा ही नहीं है. अरमान मेरे छोटे भाई का नाम है, अगर आपको उससे बात करनी है उसका मोबाइल नंबर मैं आपको भेज देता हूँ. मैं उसके बड़े भाई से एक सवाल पूछना चाहता हूँ. हाँ, तो वो मैं हूँ, मेरा नाम अमाल मलिक है. पूछे, आप भी चाइल्ड आर्टिस्ट रह चुके हैं, डिसाइड कर लो दोनों साथ में. एक सेकंड, ड्यूएट चल रहा है. पाजी पाजी, एक सेकंड, वो कुछ पूछना चाह रहे हैं अमाल से. दिस क्वेश्चन इज फॉर अपर्णा मैम ऑल्सो, शान, दिस अमाल, या अमाल, डोंट वरी, एंड रीशा. अच्छा, नाउ दिस रिसेंटली इंडियाज गॉट टैलेंट बिकेम प्रीटी सक्सेसफुल बिकॉज ऑफ द काइंड ऑफ टैलेंट दे हैड ऑन बोर्ड. नाउ दैट शो विच वॉज सपोज टू गो फॉर 3 मंथ्स वेंट ऑन फॉर द
practically for 49-50 episodes as such. And because they could not afford to stop it, they had such kind of a TRP as such. Now, what I heard just now, you had four singers in here. They are all firebrand singers, all different genres. Now, how? What will be the benchmark for the selection of the candidates as such? Do you give the songs to the participants, or they sing on their own as such? So what will be, how will you be judging? What will be the benchmark? Because what happens, these talents are not, they have quite accomplished talent, absolutely. Ready for the show, straight away. Now there are so many other talents which may be coming. They may not be, they may be raw as such. They may be not be as good as the kind of talent which you have shown today. So how will you balance it as such? मुझे लगता है कि आपके इस सवाल बहुत अच्छा सवाल है. It's a very good question. So thank you. देखिए इस शो में एक हिस्ट्री है कि आपको हम लोग ने अभी सिर्फ टीजर दिखाई है जो चार बच्चे बाकी के जो जो हमने चुने हैं आप इन पे भी भारी पड़ने वाले हैं ये मैं आपको कह देता हूँ ये जब शो शुरू होएगा तब आप देखोगे ये सिर्फ एक ट्रेलर था बट एक चीज़ होती है गाइडेंस जो हमारे पास सीनियर दोनों जजेस है मेरा तो फर्स्ट डेब्यू है तो मैं एक म्यूज़िक कंपोजर के हिसाब से जितनी चीज़ें मैं उन्हें प्रोवाइड कर सकता हूँ वो मैं करूँगा आई एम गोइंग टू बी द एल्डर ब्रदर ऑन द शो एंड बी देयर ऑनेस्टली दिल से कहूँगा उन्हें जो भी मुझे सही गलत लगे एंड बैलेंस करना आई थिंक ऐसी कॉम्पिटिशन होना ना बहुत ज़रूरी है और ये पिछले तीन सीजन्स मैंने फॉलो किए लिटिल चैम्प्स के उसके बाद ये सीज़न यहाँ से यहाँ है इन टर्म्स ऑफ टैलेंट मैं भी मानता हूँ कि आपने जो देखा है वो उन बच्चों में रेंज है एंड दे आर रेडी कि आज आप उन्हें कोई भी स्टेज शो पे डाले एक एस्टैब्लिश सिंगर के साथ भी तो वहाँ उन लोग खड़े रह के अपना नाम बना सकते हैं ये मैं मानता हूँ बट ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिनमें ये बात है जिन्हें हमने चुना है जहाँ ट्रेनिंग यहाँ दोनों जजेस से मुझसे मिल रही है और कहीं ना कहीं सबकी अपनी एक यूनिक क्वालिटी होती है इनके पास जो है वो उनके पास नहीं उनके पास जो इनके पास नहीं है यू नो तो हम किसी को कहते नहीं कि आप ऐसा गाओ इसके जैसा या आप इस स्टाइल को अपनाओ उनकी मर्जी है उनके सॉन्ग सिलेक्शंस होते हैं मैं शायद कोशिश हम लोग करेंगे कि एक जजेस यू नो अपने हिसाब से कभी एक चैलेंज थ्रो करेंगे कि आप ये गा के दिखाओ शायद आप राजस्थानी फोक गाते हो तो सडनली उसको कोशिश करेंगे कि आप पॉप सॉन्ग गाओ मुश्किल है मैं मानता हूँ कि जॉनर जंप करना और पर आज की रिक्वायरमेंट मैं मानता हूँ शान सर एंड रिचा मैम विल बी अग्रीइंग विद मी कि कभी कभी क्या हो जाता है कि आप लिमिट हो जाते हो एक जॉनर में तो हम लोग किसी को कहते नहीं कि भाई तू ये गा रहा है तो यही गाते रहे ज़रूरी है कि यू जंप फ्रॉम रॉक टू पॉप पॉप टू जैज जैज टू R&B टू राजस्थानी फोक टू हिंदुस्तानी घराना म्यूज़िक सब कुछ पर अगर आप सब करने जाओगे ना तो आप मास्टर ऑफ नन हो जाते हैं तो जो उनकी नेचुरल कॉलिंग है उनकी डिसीजन उनके साथ पहली उनकी डिसीजन उनकी चॉइस गाना उनके चॉइस का होता है पर एक मैं चाहता हूँ आई थिंक बिकॉज ऑफ दिस ऑल्सो वी विल इनकॉर्पोरेट दिस विल ट्राई अ बेस्ट कि जहाँ हमें लगता है कि यानी ही हैज़ द कैपेसिटी टू यू नो बी अ डाइवर्स सिंगर तो हम कोशिश करेंगे कि जो कंसिस्टेंटली इंडियन क्लासिकल गाने गा रहा है उसे सडनली एक रॉक गाना दे देंगे तो ये सब चीज़ें होंगी शो विल इंक्रीज अकॉर्डिंग टू द टैलेंट दैट वी हैव एंड आई थिंक वी हैव प्लेंटी ऑफ टैलेंट और वैसे भी किनारे पे खड़े रहेंगे तो मंजिल पे कैसे पहुंचेंगे है ना और सबसे बड़ी बात यह है कि जो हमारी म्यूज़िक टीम पूरी म्यूज़िकल टीम है ZTV की और सरेगामा लिटिल चैम्स की जो पूरी म्यूज़िकल टीम है आनंद शर्मा जी और अनुज कपूर जी उनके साथ भी एक और टीम है जो पूरी ये बच्चों की टीम को ट्रेन करते हैं चाहे वो रियाज हो चाहे इवन प्रोनंसिएशन ऑफ द लिरिक्स उनका शब्दों को सही तरीके से डिलीवर करना और सही तरीके से गाने को समझ के उसके मूड को समझ के गाना प्रेजेंट करना तो बच्चे अकेले नहीं हैं हम लोग तो बहुत बाद में हैं लेकिन हमसे पहले वो पूरी टीम है हम तो शूट वाले दिन उनके साथ मिलते हैं या बीच में उनके पास कभी विजिट कर लेते हैं लेकिन वो टीम उनके साथ 24/7 होती है जो उनको हर तरह की ट्रेनिंग देती है ऋचा जी ये जो बच्चे आज गा रहे हैं बड़ा अच्छा गा रहे हैं कल को इनकी आवाज़ भी चेंज होगी जब बड़े होंगे तो आप तीन जजेस बता सकते हैं कि उस समय इनकी आवाज़ में कितना फ़र्क पड़ेगा सिंगिंग में फ़र्क पड़ सकता है या नहीं मैं अपने एक्सपीरियंस से बता सकती हूँ मेरे केस में और मेरे केस ऐसा है कि आप लोगों को मैं प्रूफ एक बता सकती हूँ कि जब मैं आई थी तो मैंने पहला गाना 95 में गाया था 96 में रिलीज़ हुआ था और मुझे 23 ईयर्स हो गए हैं म्यूज़िक इंडस्ट्री में बॉलीवुड में
तो अगर वो पहला गाना आप जाके अगर YouTube पे सर्च करेंगे, मोहब्बत ऐसी मेहंदी है, उस आवाज़ को सुनेंगे, और आज का जो भी मेरा लास्ट सॉन्ग आप सुनेंगे, फॉर एग्जांपल पद्मावत का गाना होली, तो आपको लगेगा ही नहीं कि मैं ही हूँ वो वाली आवाज़, वो चेंज. तो ग्रो, वही बात हो गई, हमारी टैगलाइन है म्यूज़िक से बढ़ेंगे हम. तो हम इस उम्र में आके कैसा गा रहे हैं और तब उस छोटी उम्र में कैसा गाते थे. हम लोग छोटेपन से बड़े हो गए इस म्यूज़िक इंडस्ट्री, तो ऐसे ये बच्चे भी ऐसे ही बड़े होंगे जहाँ आज हम बैठे हैं. हो सकता है कल वो यहाँ पर आपके सवालों का जवाब दे रहे हों. हेलो फ्रेंड्स, दिस इज गोइंग टू बी आवर लास्ट क्वेश्चन ऑफ द इवनिंग. आफ्टर दिस यू विल हैव देम. या ओके, मेरा सवाल आप सब लोगों से है, जैसे कि जो बच्चे आए हैं अलग अलग शहरों से और अलग स्टेट्स नेशन से आए हैं, जैसे कि नेशन से आए नेपाल से, क्या पाकिस्तान से भी ऑडिशन हुआ है, क्या वहाँ से भी आए, थोड़ा सा कुछ बताना चाहिए. मैम, कैन यू ऐड, आप कुछ बताना चाहेंगे, कहाँ का ऑडिशन हुए, क्या पाकिस्तान से भी आएंगे? नहीं, हम पाकिस्तान तो गए नहीं, वैसे हम नेपाल भी नहीं गए. प्रीतम के स्कूल ने, लाइक वी एक्सप्लेन टू, उसके स्कूल ने उसको स्पॉन्सर करके दे सेंट हिम टू द ऑडिशन. या अगर पाकिस्तान, श्रीलंका से कोई भी आना चाहे, दे कैन कैच अस इन द इंडियन ऑडिशंस एंड दे विल बी मोर देन वेलकम ऑन आवर शो. थैंक यू सो मच गाइज.